अगर आपको देखकर दूसरों को भी जम्हाई आने लगती है तो घबराइए मत, आप अकेले नहीं हैं। जम्हाई सिर्फ थकान की निशानी नहीं बल्कि दिमाग को ठंडा रखने का भी कमाल का तरीका है। सोकर उठने के बाद या जब थकान लगती है तब जम्हाई लेने से हम अलर्ट हो जाते हैं। और हाँ दोस्तों, जम्हाई तो बड़ी कंटेजियस होती है। किसी को जम्हाई लेते देखकर हमारा दिमाग भी उसे कॉपी करने लगता है। इससे आपस में बॉन्डिंग बनती है और हम एक दूसरे से जुड़ते हैं। पहले लोग सोचते थे कि जम्हाई से बॉडी में ऑक्सीजन बढ़ती है, लेकिन अब ये थ्योरी इतनी पक्की नहीं है। दरअसल जम्हाई दिमाग को बैलेंस करती है और सोशल कनेक्शन मजबूत करती है। तो अगली बार जब जम्हाई आए तो याद रखना, ये आलस नहीं बल्कि दिमाग और सोशल लाइफ का हिस्सा है। साइनिंग ऑफ, बायोफैक्ट।